ये देखें। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे रमज़ान इफ़्तार के लिए ज़बरदस्त से क्रिस्पी क्रिस्पी और क्रंची क्रंची पोटैटो ब्रेड फिंगर्स। बहुत ही मज़ेदार और ज़बरदस्त से ये फिंगर्स तैयार होते हैं। घर में मौजूद चीज़ों के साथ हम इसे बनाएंगे। रमज़ान और पार्टीज़ के लिए ये बेहतरीन है क्योंकि काफ़ी बजट फ्रेंडली है और कम चीज़ों के साथ ढेर सारे ये बनकर तैयार हो जाते हैं। तो चलिए इस मज़ेदार और आसान सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले एक फ्राइंग पैन लेंगे और उसमें हम तेल डाल देंगे 2 खाने के चमचे, और तेल को हम दरमियानी आंच पर गरम कर लेंगे। जैसे ही तेल गरम हो जाएगा तो उसमें हम एक छोटे साइज़ की प्याज को इस तरह से बारीक बारीक काट कर डाल देंगे, और प्याज को हम 1 मिनट के लिए इतना फ्राई करेंगे कि ये थोड़ी सी नरम हो जाए और इसका कच्चापन दूर हो जाए। दरमियानी आंच पे हम इसको फ्राई करेंगे। अब ये देखिए प्याज थोड़ी सी नरम हो चुकी है, तो इसमें हम डाल देंगे 1 चाय का चमचा ताज़ा कुटा हुआ अदरक और 1 हरी मिर्चें। इसको भी मैंने बारीक बारीक काट लिया था, और इसको भी हम आधे मिनट के लिए दरमियानी आंच पर फ्राई करेंगे। इसके बाद इसमें हम एक छोटे साइज़ की गाजर थी, उसको बारीक बारीक काट लिया था, वो हम शामिल कर देंगे, और साथ ही एक छोटे साइज़ की शिमला मिर्च को इस तरह से छोटा छोटा काट कर हम डाल देंगे। और इन सब्जियों को हम 1 मिनट तक मीडियम हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे। सब्जियां यहाँ फ्राई हो चुकी हैं, तो अब इसमें हम 2 मीडियम साइज़ के आलू थे, उसको मैंने उबाल कर मैश कर लिया था, ये इसमें हम शामिल कर देंगे। अब आलू को सब्ज़ी के साथ अच्छी तरह से हम मिक्स कर देंगे। बहुत ही अच्छी तरह से इसको मिला लेंगे ताकि ये सब चीज़ें अच्छे से कंबाइन हो जाएं। अब हम इसमें कुछ पाउडर मसाले शामिल करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे 1 चाय का चमचा कुटी हुई लाल मिर्च, साथ ही इसमें डालेंगे 1 चाय का चमचा चाट मसाला, आधा चाय का चमचा गरम मसाला पाउडर, आधा चाय का चमचा नमक, और साथ ही इसमें अच्छे से कलर के लिए डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी। ये तकरीबन 1/4 चमचा हल्दी है। इस मसाले को हम अच्छी तरह से इस मिक्सचर में मिक्स करेंगे और आधे मिनट के लिए हम इसको इसी तरह से मिक्स करते जाएंगे। तो बस ये मिक्सचर हमारा रेडी हो चुका है। अब आखिर में इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। धनिए को हम तैयार किए हुए मिक्सचर में अच्छी तरह से मिला लेंगे, और इसके बाद हम चूल्हा बंद कर देंगे। ये मिक्सचर हमारा रेडी हो चुका है। पैन हम चूल्हे पर से हटा लेंगे और 10-15 मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए। अब आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप पर। तो यहाँ मैंने 4 ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं और मैंने वाइट वाली ब्रेड इस्तेमाल की है। इसको हम एक प्लेट या बाउल में डाल देंगे। अब इस पर हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि सारी ब्रेड नरम हो जाए। तो सारी ब्रेड को हमें पानी से गीला कर लेना है और उसके बाद हाथ की मदद से इसको निचोड़ कर निकाल देना है। तो अच्छी तरह से पानी आप निचोड़िएगा, पानी इसमें नहीं रहना चाहिए। बस हमें हल्का सा ब्रेड को नरम करना है, इसलिए हमने इसमें पानी शामिल किया था। तो सारी ब्रेड को हम इस तरह से निचोड़ लेंगे और इसको एक बोल में डाल देंगे। अब इन सारी ब्रेड स्लाइस को हम अच्छी तरह से हाथों से मैश कर लेंगे और आटे की तरह इसको गूँधेंगे ताकि अच्छे से मैश हो जाए। इस तरह से ये तैयार हो जाएगा। तो इसके बाद इसमें हम जो मसाला हमने तैयार किया था आलू वाला, वो सारा मसाला इसमें हम शामिल कर देंगे। अगर आपको लगे कि ये ब्रेड वाला मिक्सचर थोड़ा सा ज़्यादा नरम हो गया है तो आप एक ब्रेड का स्लाइस और डाल सकते हैं। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे 2 खाने के चमचे कॉर्नफ्लावर यानी मकई का आटा। कॉर्नफ्लावर डालने से एक तो इसकी बाइंडिंग भी अच्छी होगी और दूसरा ये क्रिस्पी भी बनेंगे। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब आप चाहें तो इसका फ्लेवर और भी बढ़ाने के लिए इसमें थोड़ी सी चीज़ भी डाल सकते हैं। तो हाफ़ कप आप चेडर चीज़ डाल सकते हैं, इससे इसका जायका और भी बढ़ जाएगा और बहुत मज़ेदार हमारी ये फिंगर्स तैयार होंगी। तो इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से हमने इसको मिक्स कर लिया है। अब हाथ को थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे हम तेल के साथ ताकि हमें फिंगर्स बनाने में आसानी हो, और थोड़ा सा पोर्शन उठाएंगे और इसको एक बॉल की शेप देंगे और स्मूथ कर लेंगे, और इसके बाद इसको हम रोल करके इस तरह से हम इसको स्मूथ करते जाएंगे। तो बहुत ही आसानी के साथ ये सारी ब्रेड फिंगर्स हमारी इस तरह से तैयार हो जाएंगी। अब हम सारी फिंगर्स को इसी तरह से तैयार कर लेंगे। तो सारी पोटैटो फिंगर्स मैंने तैयार कर ली हैं और इस पूरे मिक्सचर से 15 ब्रेड फिंगर्स बनकर तैयार हुई हैं। अब हम बना लेंगे इसकी क्रिस्पी क्रंची कोटिंग। तो इसके लिए हम एक बोल में 2 खाने के चमचे मैदा लेंगे और साथ ही इसमें हम डाल देंगे 2 चुटकी नमक और 2 चुटकी कुटी हुई लाल मिर्च। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका हम एक घोल तैयार कर लेंगे। बहुत ज़्यादा गाढ़ा बैटर हम इसका नहीं बनाएंगे, थोड़ा सा हम इसका बैटर पतला ही रखेंगे। बस इतना पतला जब हम इसमें पोटैटो फिंगर्स ऐड करें तो उस पर अच्छी सी एक कोटिंग आ जाए। तो ये देखिए इस तरह का होना चाहिए मिक्सचर। अगर आप ये बैटर नहीं बनाना चाहते तो इसके बदले आप एक अंडा ले लें और उससे ये कोटिंग करें। अब इसके बाद हम 1 कप ब्रेड क्रम्स ले लेंगे और ये घर में बने हुए ब्रेड क्रम्स हैं। आप चाहें तो आप बाज़ार के ब्रेड क्रम्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब तैयार की हुई पोटैटो फिंगर्स हम मैदे वाले मिक्सचर में डिप करेंगे और जितना भी एक्स्ट्रा होगा वो हम सारा निकाल देंगे, और इसके बाद इसको हम ब्रेड क्रम्स में ऐड कर देंगे। अच्छी तरह से हम इसको ब्रेड क्रम्स लगाएंगे, सब तरफ से अच्छे से इसकी कोटिंग करेंगे। एक्स्ट्रा ब्रेड क्रम्स को हम हटा लेंगे और सारी फिंगर्स हम इस तरह से तैयार कर लेंगे।
आप इन फिंगर्स को 2 से 3 दिन तक फ्रिज में रखकर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे क्योंकि सारी चीज़ें इसमें पकी हुई हैं। आप इन पोटैटो फिंगर्स को फ्रीज़ भी कर सकते हैं फ्रीज़र में, लेकिन कोशिश करें कि आलू से बनी हुई चीज़ ज़्यादा दिन तक फ्रीज़ ना करें। लेकिन अगर आप इनको फ्रीज़ करना चाहते हैं तो किसी साफ़ सुथरे डब्बे में इनको दूर दूर करके रख दें, और जब आपको फ्राई करना हो तो आधे घंटे पहले निकाल कर इनको फ्राई कर लें। तो आप एक कढ़ाई में तेल डाल देंगे और तेल को हम गर्म कर लेंगे दरमियानी आंच पर 4 से 5 मिनट के लिए। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा तो इसमें हम एक एक करके आराम से ये फिंगर्स शामिल करते जाएंगे। तो दरमियानी आंच पे हम इन फिंगर्स को फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा कम आंच नहीं रखेंगे वरना तो ये तेल एब्जॉर्ब कर लेंगे अपने अंदर। तो 1-1.5 मिनट तक हम इसको बिल्कुल टच नहीं करेंगे। जैसे ही इसका कलर चेंज होना शुरू होगा तो हम इसको चमचे से हल्के हल्के हाथों से इस तरह से पलट लेंगे और खूबसूरत सा कलर आने तक इसको फ्राई करेंगे। तो ये फिंगर्स बहुत जल्दी फ्राई हो जाती हैं क्योंकि अंदर से सारा मटेरियल पका हुआ है। तो इसको बस ऊपर से हमें कलर देना है। तो ये देखिए बेहतरीन और ज़बरदस्ती इसका अच्छा सा गोल्डन कलर आ चुका है। तो इसको हम निकाल लेंगे। बस इसी तरह से आपको लाइट लाइट गोल्डन कलर आने पर इसको निकाल लेना है, बहुत ज़्यादा काला काला नहीं करना। तो ये सारी इस तरह से हम निकाल लेंगे। बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची ये ब्रेड फिंगर्स बनती हैं, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बाकी की फिंगर्स भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। अगर ऑयल का टेम्परेचर आपको ज़्यादा लगे तो पहले थोड़ा सा चूल्हा कम कर लीजिएगा और उसके बाद इसको आप फ्राई कीजिएगा। अब आप इसकी आवाज़ सुनें। ये देखें हमारे ज़बरदस्त से क्रिस्पी और करारे पोटैटो ब्रेड फिंगर्स तैयार हैं, वो भी इतनी कम चीज़ों के साथ और बहुत ही कम टाइम में। बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही ज़बरदस्त हमारी ब्रेड फिंगर्स तैयार होते हैं। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ऊपर से बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी होते हैं और अंदर से बहुत ज़्यादा मज़ेदार सॉफ्ट सी इसकी फिलिंग होती है। और चीज़ अगर आप डालेंगे तो उससे इसका जायका और भी बढ़ जाएगा, और अगर चीज़ ना भी डालें तो ये वैसे ही इतने चटपटे और मज़ेदार से होते हैं। तो रेसिपी आपने ज़रूर ट्राई करनी है और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर देना है कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दिया करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में भी शेयर करें। सी यू इंशाल्लाह इन नेक्स्ट वीडियो। टिल देन टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।